दोस्तों, आज मैं आप लोग के साथ ना 2 पकोड़े की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। बहुत मस्त रेसिपी है। आप लोग वीडियो पूरी देखिएगा, बहुत पसंद आएगी आप लोगों को। आजकल तो देख ही रहे हैं, बारिश का मौसम है और इसमें शाम के टाइम में अगर गर्मा गर्म चाय के साथ ये गर्मा गर्म पकोड़े मिल जाए ना, फिर तो मज़ा ही आ जाए खाने का। तो आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। एक पालक पकौड़ा है और एक मैंने ब्रेड और प्याज के साथ बनाया है, जो कि थोड़ा अलग तरीके से मैंने बनाया है, वही शेयर किया है। तो आप लोग भी देखिएगा वीडियो पूरी, और अच्छी लगेगी तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो जैसा कि देख सकते हैं कितना मस्त लग रहा है ये ना, देखते ही मुंह में पानी आ रहा है। तो चलिए, पहली रेसिपी के लिए ना मैंने यहाँ पे थोड़े से पालक को कट करके ले लिया है, धो के अच्छी तरह से उसको छोटे छोटे मैंने कट कर लिया। और फिर लिया है मैंने एक कच्चा आलू कद्दूकस करके, और यहाँ पे लिया है मैंने थोड़ा सा हरा धनिया। वैसे तो आजकल बहुत मुश्किल हो गया, हरा धनिया मिलता भी नहीं है आजकल। और फिर मैंने लिया है एक प्याज, थोड़े से इसको लंबे लंबे मैंने कट किए हैं, ज़्यादा छोटा नहीं कीजिएगा, थोड़ा सा लंबा ही इसको कट कीजिएगा, थोड़ा मोटा मोटा ही। और फिर यहाँ पे लहसुन और हरी मिर्च को भी मैं कट करके डाल रही हूँ। तो हरी मिर्च अगर बच्चों के लिए बना रहे हो ना तो स्किप कर दीजिएगा, कोई ज़रूरी नहीं है, आप मिर्च पाउडर भी यहाँ डाल सकते हैं। और फिर डाला है मैंने 2 चम्मच यहाँ पे बेसन, और 1 चम्मच मैंने चावल का आटा डाला है। तो आप चाहे तो कॉर्नफ्लोर भी डाल सकते हैं इसकी जगह पे। और फिर डाला है मैंने अजवाइन, थोड़ी सी कलौंजी, थोड़ी सी चिली फ्लेक्स, और थोड़ा सा हल्दी पाउडर, थोड़ा सा धनिया पाउडर, और फिर डाला है मैंने यहाँ गरम मसाला, और स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। बस इतना ही डालना है इसमें, और ज़्यादा कुछ डालने की ज़रूरत नहीं है। वैसे भी ये बहुत चटपटा होता है। तो मिर्च मैंने यहाँ चिली फ्लेक्स का भी यूज किया है। तो पकौड़ा है तो थोड़ा सा चटपटा होना तो अच्छा लगता है ना। तो आप अगर चाहे तो डाल सकते हैं, अपने टेस्ट के हिसाब से आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। और फिर ना इसको यहाँ पे मिक्स करना शुरू करेंगे। तो करना क्या है ना कि इसमें पानी का 1 चम्मच भी यूज नहीं करना है, बिल्कुल ऐसे ही उसको, क्योंकि पालक में तो पानी होता ही है और थोड़ा बहुत आलू में भी होता है, तो उसके साथ ही ये मिक्स हो जाएगा। तो ऐसे ही इसको मिक्स कीजिएगा। जैसा कि आप देख सकते हैं कितना अच्छा ये हो गया है। बस इसी तरह इसको मिक्स कर लीजिएगा। और फिर मैंने कढ़ाई में डाला है सरसों का तेल। तो मैं पकोड़े अक्सर सरसों के तेल में ही बनाती हूँ, तो ही चटपटा लगता है। आप जो भी तेल खाते हो यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। और तेल गरम हो जाए उसके बाद फिर पकोड़ों को तल लेंगे। तो आजकल के मौसम में ही पता नहीं, बारिश होती है ना तो लगता है कि चलो कुछ अच्छा अच्छा बनाए और खाए खिलाए सबको, बहुत मज़ा आता है बारिश के टाइम में। कहीं आना जाना तो हो नहीं पाता है, तो घर में बैठे बैठे ही बनाओ खिलाओ सबको, तो अच्छा लगता है बारिश के टाइम में। तो देखिए यहाँ पे पकौड़ों को उलट पलट के तल लेंगे। बहुत इजी रेसिपी है, लेकिन सोचा कि आप लोग के साथ भी मैं शेयर करूँ, शायद आप लोग को अच्छा लगे, तो वही शेयर किया है मैंने। तो देखिए यहाँ पकौड़े अच्छी तरह से सीख गए हैं, बहुत क्रिस्पी कुरकुरा सा ये होता है, बहुत मज़ा आता है खाने में। आप चावल का आटा हो या फिर कॉर्नफ्लोर, जो भी चाहे वो डाल सकते हैं। यहाँ पे बेसन तो डलता ही है, लेकिन अगर दोनों में से जो भी है आपके पास वो यहाँ पे डाल लीजिएगा, जिससे कि और कुरकुरा होगा ये। तो एक बैच मैंने निकाल लिया है, दूसरा भी इसी तरह मैं फ्राई करके निकाल लूँगी। तो आवाज़ सुन सकते हैं कितना क्रिस्पी हुआ है ये। तो देखिए तैयार है। मैंने इसको ना चिली सॉस के साथ सर्व किया है। तो आप चाहे तो धनिया की चटनी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। और दूसरी रेसिपी के लिए मैंने यहाँ लिया है बेसन, उसमें डाला है हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, थोड़ा सा सब्जी मसाला, थोड़ी सी चिली फ्लेक्स, स्वाद अनुसार नमक, थोड़ी सी कलौंजी, थोड़ी सी अजवाइन, और फिर डाला है यहाँ पे थोड़ा सा मैंने कॉर्नफ्लोर। इसकी जगह पे आप चावल का आटा भी यूज़ कर सकते हैं, जो भी होगा आप वहाँ यहाँ पे ऐड कर लीजिएगा। और फिर पानी डाल के ना इसको घोलेंगे। तो थोड़ा थोड़ा पानी डाल के ही इसको घोलना शुरू करेंगे, जिससे कि गांठें नहीं रहेंगे इसमें। तो शुरू में थोड़ा सा ही पानी डालेंगे। और फिर मैंने यहाँ कच्चा आलू एक कद्दूकस करके ले लिया है। अच्छा, आप कोई भी पकोड़ा बनाइए ना, उसमें एक कच्चा आलू डाल दीजिए कद्दूकस करके, तो उसका मज़ा ही अलग हो जाता है, टेस्ट ही अलग हो जाता है। और फिर मैंने डाला है एक प्याज कट करके, और थोड़ा सा हरा धनिया,
और फिर इसको भी मिक्स कर लेंगे। तो मुझे थोड़ा सा गाढ़ा लग रहा था तो 2 चम्मच के आसपास में मैंने और थोड़ा सा पानी डाला था इसमें। मैं कोई भी रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ ना, बहुत इजी तरीके से मैं बताती हूँ कि आप लोगों को कोई दिक्कत ना आए। कोई बहुत मुश्किल और चाहे बहुत सारा सामान हो, ऐसा कोई मैं रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर नहीं करती हूँ। जो घर में अवेलेबल हो वही सब रेसिपी मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ कि इजली बना सके आप घर में। तो देखिए यहाँ पे ना मैंने लिया है ब्रेड और इस तरह से इसको लंबा लंबा मैंने कट किया है 1-1 इंच की लंबाई में। तो इसी तरह से मैं सारे ब्रेड को कट करके ले लूँगी इस तरह से। देखिए तो मेरा ये 2 दिन पुराना ब्रेड था, उसी का यूज़ किया है मैंने। तो ब्रेड भी यूज हो गया और पकोड़े भी बन गए इस तरह से। और देखिए तेल, गर्मा गर्म तेल में फिर इसको जो बेसन का घोल रखा था ना उसमें इसको लपेट लपेट के तलते जाएंगे। तो इस तरह से बनाइएगा ना, एक अलग ही स्वाद आता है और बड़ा मज़ा आता है खाने में। कुछ अलग तरीके का है ये पकौड़ा, तो आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और इस तरह से इसको अलट पलट के तल लेंगे। तो देख सकते हैं कितना इजी है। आज की रेसिपी आप लोगों को अच्छी लगेगी ना तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मैं और भी अच्छी अच्छी रेसिपी आप लोग के साथ शेयर करूँगी आगे। तो आप लोग कमेंट करके बताया करें कि आप लोग को अच्छी लग रही है कि नहीं लग रही है, तो मुझे भी अच्छा लगेगा, वीडियो बनाने का मन भी करेगा थोड़ा। तो देखिए मैंने फ्राई करके निकाल लिया और इसको मैंने सॉस के साथ सर्व किया था। तो यही थी मेरी आज की रेसिपी। अगर आप लोग को अच्छी लगेगी तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और फिर मिलूँगी मैं आप लोग से अगली रेसिपी के साथ। और आप लोग मुझे बता भी सकते हैं कौन सी रेसिपी आगे देखना चाहते हैं। तो चलिए फिर मिलती हूँ, तब तक के लिए बाय।